ओके गाइस, सो हम रेडी हो गए हैं, हमने ब्रेकफास्ट कर लिया है और चेकआउट भी हो गया है होटल से। अब हम निकल रहे हैं अपने नेक्स्ट स्टॉप के ऊपर जो कि है द मेंड्रे मोनेस्ट्री। सो बेसिकली हम द मेंड्री मोनेस्ट्री आए हैं। हम डायरेक्टली गिल्बर्ट ट्रेल से यहाँ निकले थे। आई वॉज वेरी क्यूरियस टू नो कि बॉर्न मोनेस्ट्री, बॉर्न रिलीजन कैसे डिफरेंट है या फिर क्या चेंजेस हैं उसके अंदर, हाउ इट इज़ डिफरेंट फ्रॉम बुद्धिज़्म। सो इस मोनेस्ट्री विजिट करना था, बट लकीली मैंने इस मोनेस्ट्री में आके देखा कि यहाँ पर न्यू ईयर था तिब्बतियन ट्रेडिशन के हिसाब से, और संडे का दिन आज रखा गया था जिस दिन स्पेशली एक इवेंट होता है बेसिकली, जिसमें ये अपने देवताओं का एज एन दर्शन कह लो, पब्लिक के लिए दर्शन कराते हैं, विच इज़ काइंड ऑफ अ प्ले। डिफरेंट कॉस्ट्यूम्स एंड यू नो वेपन्स दे शो, डिफरेंट काइंड ऑफ वेपन, एंशियंट टाइम्स, ऑलमोस्ट दे आर सेइंग कि 18,000 सालों से भी यू नो पुरानी हिस्ट्री है तिब्बत से। एंड वन मोर थिंग, दिस बॉर्न मोनेस्ट्री और मेंड्री मोनेस्ट्री, इट इज़ दी ओल्डेस्ट मोनेस्ट्री ऑफ इंडिया राइट नाउ। कसौली से 30 किलोमीटर्स है ये आगे शिमला की तरफ। सो चलिए देखते हैं आगे, जितना भी हमने रिकॉर्ड करा है आपके साथ भी शेयर करते हैं। कैसे? फीका फीका है, मीठा लग रहा था, बट इट्स फीका, मट्टी काइंड ऑफ, बट नमक नहीं है बस। गाइस, इतना अच्छा एक्सपीरियंस है ना, मैं बता नहीं सकता। अभी इतनी फनी एक्टिविटीज ही हुई है, एनिमल्स बनकर आए थे कॉस्ट्यूम के अंदर और साथ में गोश्त भी थे, सो इट वाज रियली अमेजिंग, मज़ा आ गया देखकर। हमारी यहाँ पर बात भी हुई थी एक पोजीशन पे, यहाँ डॉक्टर हैं लामा, सो उन्होंने काफ़ी कुछ हमारे को इसके बारे में बताया भी है, बहुत अच्छा लगा। और ये भी बताया गया है कि उत्तराखंड के अंदर यानी देहरादून, लद्दाख और दो सिक्किम के अंदर भी ऐसी मोनेस्ट्रीज हैं, बट दिस इज़ दी ओल्डेस्ट वन सिंस 1962।
What is this called actually, the tradition? Marks dance. So, and we say that, you know, all the our deities and of God, they just, you know, come out and, you know, give us some, you know, opportunity to see them. Otherwise, they used to, you know, kept inside the temple only. So today they just come out, and that's why everybody's come and get the blessing. So, and also this is one of the like celebration of Losar. So Losar is a Tibetan New Year. Okay. Yeah, so like we celebrate like from 1st to 15 day. So all 15 days like we celebrating. So this is one of the, you know, most important part of the Losar celebration and its celebration. And we make this on Sunday so that all the neighbors, you know, they can also get blessing, you know. So it can be any days, but we make sure it come on the Sunday, you know, so that many people they get more blessing. Yeah, thank you. Happy New Year. Thank you. Thanks for making me more popular. I just have two questions. Pehla mera question aapse yahi hai ki Bon Monastery ki kya history hai, but how it is different from the monastery which is in McLeodville, Dharamshala? So this temple is named with the Manri Monastery, so which is formed with the true name Manri. So Man means medicine, Ri means mountain. So this is belong to the Bon tradition. So we Tibetan Buddhism has five different sects. So one of them is a Bon. So others like a Kagyu, Nyingma, Jelu, Sajat, that four is come under the, you know, Buddhism. So ours is like a Bon Buddhism. So which is like a, even though it's previous than the, you know, the others different sect. So the Bon is like a native religions and cultural of Tibetan. So it is originated from, yeah, Tibet. Tibet itself. So before Tibet, we are under the Shangshung country. Shangshung, the land of Garuda. Yeah, in Ladakh, there's only one monastery that belongs to our tradition. Okay. So in India, like belonging to our tradition is the biggest is here. And this is the oldest as well. In India. I mean, according to, you know, this is the oldest in India, in the Bon tradition. It used to be in Tibet. Okay. In Tibet, we have a Manri monastery. So that happened go very bad. So when after the cultural revolution by the Chinese, so we have to settle here. And this temple is built in 1962. And all the settlement that, you know, starting building like 1962. In Tibet, there are so many temples. So only many. Only in India, I'm talking about in India. Yeah, in India, this is the oldest one. According to, the monastery that belong to the Yundung Bon tradition. And like belonging to Yundung Bon, so there's one temple in Dehradun, one in Ladakh, and two in Sikkim, and one nunnery in, beyond this river. So this is like five or six inside India. So there are like almost six. So definitely it will be on, checklist. We will definitely go there as well. Okay, that's good. Thank you so much. Yeah, you're welcome. Thank you so much. सो गाइस, इवेंट खत्म हो गया है. सो अंदर से मोनेस्ट्री दिखाते हैं एक बार आपको. देखिए कितनी शांति है यहाँ पे. मैं आपको वीडियो शेयर करूँगा, बीच में आप देखना. अभी के लिए आपको लाइव दिखा रहा हूँ. सो मोनेस्ट्री में कितनी शांति है आप देखिए. कितनी सुंदर बनाई हुई है. एंड इट इज़ दी ओल्डेस्ट वन. मतलब सुनते ही हैरानी होती है. सो गाइस, मोनेस्ट्री में कितनी शांति है आप देखिए. बहुत शांति है. सो मच पीस इन देयर और सो मच क्राउड आउट देयर. बहुत ही अच्छा दिन है आज तो हमारा दिन ही बन गया सच में गाइस. बहुत अच्छा लग रहा है. सब कुछ इतने सारे कलर्स देखे ना आज, रंगी लारे हो गया. एंड आई मस्ट से मस्ट विजिट है. आप लोग जरूर आना यहाँ पर, बहुत अच्छी है. इट्स जस्ट 30 किलोमीटर्स फ्रॉम कसौली. जरूर आना.
गाइस यहाँ पे जितनी भी मूर्तियाँ हैं बहुत ही सुंदर हैं, और जितनी भी आप आर्किटेक्चर देख रहे हो, डिज़ाइंस हैं अंदर मोनेस्ट्री को, अंदर से कितना सुंदर बनाया है, मतलब इट इज़ रियली यूनिक। और येलो और रेड कलर का काफ़ी ज़्यादा कॉम्बिनेशन का यूज़ करा गया है, और मोस्टली जितनी भी मोनेस्ट्रीज होती हैं वहाँ पर आपको यही कलर कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा, ब्राइट कॉन्ट्रास्ट एंड लाइक दैट। बट रियली इट्स अ गुड एक्सपीरियंस। और छोटी छोटी मूर्तियाँ भी ना बनाई हुई हैं, इतनी प्यारी लग रही हैं वो भी, मतलब एक अच्छा एक्सपीरियंस, एक अलग ही वाइब आई है आपको यहाँ पे विजिट करके, मतलब इट वाज अ गुड एक्सपीरियंस। और रियली अंदर इतनी शांति है, बाहर इतना अच्छा प्रोग्राम हुआ आज, इतना अच्छा इवेंट था, और अंदर एकदम यू नो पीस, एकदम काम। सो मैं भी इसलिए बहुत धीरे बोल रहा हूँ। क्या नाम है आपका? आ जाओ, क्या नाम है आपका? हेलो, मेरा नाम है लाखो दर्जे। अच्छा, चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू, से हाय। हाय, चीज। इवेंट ख़त्म हो गया है, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था यार यहाँ पे ना, एकदम ऐसे मैं गया नहीं हूँ लद्दाख ऑनेस, लेकिन लद्दाख स्पीति वैली वाली फीलिंग आ रही है मोनेस्ट्री को देखकर। और बाकी इवेंट के बाद बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था लास्ट में, तो मतलब वो ड्रैगन वगैरह ना, मतलब बहुत अच्छा था, बेस्ट था, बेस्ट, सबसे एंगेजिंग और क्रिएटिव था उनका सबसे ज़्यादा। एंड बहुत, मतलब वो लोग तो ऐसे ही, मतलब समा बांध दिया, बहुत मज़े आ रहे थे, वो तो इतना इंटरेक्ट कर रहे थे हमसे, सो काफ़ी अच्छा था। एंड बहुत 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 थैंक गॉड भाई हमें यहाँ ले आया, भाई इज हैप्पीएस्ट, और ये एक बार दोबारा यहाँ आने वाले हैं। बाकी की भी देखनी है, देहरादून, लद्दाख और सिक्किम। बट आई वुड से कि देहरादून और लद्दाख वाली तो जल्दी ही जाऊँगा मैं, सिक्किम के लिए थोड़ा सा प्लान करके जाना। तो गाइज लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब करते रहिए, और मोटिवेट कीजिए इन्हें कि और बाकी सारी कवर करें, सब कुछ लेके आएंगे आपके लिए। प्लीज देखो मैं बेल आइकन के अंदर, सॉरी मैं आई बटन में डाल दूंगा, और आई बटन में भी चेक कर लेना, ठीक है। सो दिस इज इट गाइज फॉर द डे, दिस इज एन अनएक्सपेक्टेड येट अमेजिंग डे। आज का दिन जो था हम बयान भी नहीं कर सकते, आई हैव नो वर्ड्स, इफ यू हैव यू कैन से इट। इट वाज अ वेरी मेसमराइजिंग एक्सपीरियंस, पीपल शुड कम हियर इफ दे विजिट टू कसौली, इट्स जस्ट 30 किलोमीटर्स हियर, और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, यू शुड विजिट हियर। आप यहाँ आ सकते हैं, यहाँ के बच्चे बहुत शरारती हैं, हमने बहुत कोशिश करी कि हम उनके साथ एक पिक्चर ले सके, बट वो नो नो नो, एक ही चीज़ सीखी हुई है उन्होंने। बट या हम अभी आज का दिन यहीं पर समाप्त करते हैं, बहुत अच्छा रहा, और प्लीज़ डू लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब, ठीक है। सो सी यू सून विद अनदर वन, एक मिनट दोबारा से, तो सी यू सून विद अनदर वन।